अल्लाम वरहमल वर्काता हूँ आज मैं हाज़िर हुई हूँ एक बहुत ही अहम मौजू और अहम टॉपिक के साथ कुत मुदाफ़त या इम्यूनिटी जो है वो क्या होती है और इसका काम जो है वो क्या होता है कुत मुदाफ़त जो है ये कुदरत की तरफ से जिसम को फराहम करदा जिसम को अता करदा एक दिफाई नज़ाम है और ये मेरे करीम मालिक की तरफ़ से वदियत करता एक ऐसा निज़ाम क़वत है जो जिसम पर हमला आवर होने वाले अंदरूनी और बैरूनी दोनों ताकतों का मुकाबला करते हुए उनको शिकस्त से दो चार करता है ठीक है जी अब इस जंग के दौरान में अगर तो जो बैरूनी हमला आवर होते हैं वो कामयाब हो जाए तो जिसम जो है वो बीमार हो जाता है और दूसरी सूरत में नतीजा उसके बरअक्स निकलता है यानी अगर बैरूनी हमला आवर जो है वो कामयाब ना हो पाए तो इंसान का जिस्म जो है वो सेहतमंद ही रहता है और बीमारी से दो चार नहीं होता फिर कुत मुदाफ़ियत को जो है वो दो किस्मों में तकसीम किया गया है एक है कुदरतीवत मुदाफ़त और दूसरी है गैरक़ुदरतीवत मुदाफ़त कुदरती मुदाफ़त वोत मुदाफ़त है जो कुदरती तौर पर जिसम के अंदर मौजूद होती है इसको भी हम चंद अकसाम के अंदर जो हैं वो तकसीम कर सकते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर एक मिसाल देती हूँ मकैनिकल बैरियर की ठीक है जी कुदरती दिफाई निज़ाम का हिस्सा यहाँ पर बतौर मिसाल मैं ये बात ज़िक्र करना चाहूँगी कि आप लोगों ने देखा हर इंसान के नाक में कुदरत की तरफ से रखे गए जो हैं वो बाल मौजूद हैं तो ये कुदरत के निज़ाम की एक झलक है नंबर दो पर केमिकल बैरियर इंसानी जिसम में कुदरती तौर पर ऐसे केमिकल्स पाए जाते हैं जो इंसान को जरासीमों से बचाते हैं जैसे इसमें हम मिसाल के तौर पर अपने पसीने की मिसाल ले सकते हैं या आंतों में मौजूद एसिड्स की मिसाल ले सकते हैं क्योंकि क्या करते हैं कि ये जरासीम से हिफाजत के लिए करीम मालिक का एक तोहफा है इसी तरीके से जिसम के मुख्तलिफ हिस्सों के केमिकल्स जो हैं वो इंसान के लिए कुत मुदाफ़ियत का काम जो हैं वो करते हैं इंसानी जिसम के अंदर आम तौर पर बहुत से बैक्टीरिया मौजूद होते हैं जो अपनी मौजूदगी में बाहर से आने वाला जो बैक्टीरिया होता है उसके हमले को रोक देते हैं जैसे कि न्यूट्रोफिल्स के ये नुकसान दे बैक्टीरिया को जो है वो निगल जाते हैं तो कुदरती जो है वो क़त मुदाफ़त क्या होता है उसके बारे में किसी कदर मैंने आप लोगों को थोड़ा सा वजाहत के साथ बयान करने की कोशिश की इससे पहले भी वीडियो क्लिप्स के अंदर मैं इम्यूनिटी और कुत मुदाफ़त के बार्स जो है वो बात कर चुकी हूँ इनशाला इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम लोग बात करेंगे कि गैर कुदरती गैरकुदरतीवत मुदाफ़त जो हैं वो क्या होता है और वो किस तरह से काम करता है इसके अलावा वो कौन कौन सी ग़ाएँ हैं जो कि हमारे कुत मुदाफ़ियत को मज़बूत बना सकती हैं स्ट्रॉन्ग बना सकती हैं और ऐसी कौन सी ग़ाएँ हैं जिनको मुदाफ़त को बढ़ाने के लिए हम लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए तो आज के इस वीडियो क्लिप के अंदर इतना ही उम्मीद करती हूँ कि आज के इस वीडियो क्लिप से आप लोगों को फ़ायदा होगा दो में याद रखिए असल वरहमल व